وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ اعراف آیت نمبر 21-22 حصہ اول، درس نمبر 641. آج کا موضوع، کیا ہمارے دل دنیا کی یاد سے آباد ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. فوسوس لهما الشیطان لیبدی لهما ما وری عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. تو شیطان دونوں کو بہکانے لگا تاکہ ان کے ستر کی چیزیں جو ان سے پوشیدہ تھیں کھول دے، اور کہنے لگا کہ تم کو تمہارے پروردگار نے اس درخت سے صرف اس لیے منع کیا ہے کہ تم فرشتے نہ بن جاؤ یا ہمیشہ جیتے نہ رہو. سامعین اکرام، سورہ اعراف آیت نمبر 21، وقاسمہما، اور قسم کھائی ان دونوں کے سامنے، انی لکما لمن الناصحین، کہ میں تم دونوں کا خیر خواہ ہوں. فدلاہما بغرور، تو اس نے ان کو دھوکے سے اتار لیا، یعنی اپنے ڈھپے لے آیا. فلما ذاق الشجرہ، جب انہوں نے وہ چکھ لیا اس درخت کو، بدت لہما سوآتہما، ان کی ستر ان کے لیے کھل گئی اور وہ جنت کے پتے جو ہے اپنے اوپر ڈھانپنے لگے. سامعین کرام، ہم تذکرہ کر رہے ہیں، یعنی تذکرہ ہو رہا ہے آدم اور شیطان کا. اس میں آدم کی فطرت بیان کی جا رہی ہے، اور اس میں نقطہ یہ ہے کہ انسان ایک تو یعنی لالچی ہے، تو کوئی بھی لالچ اگر آپ کے سامنے پیش کی جائے تو آپ کو یعنی حقیقت کو دیکھنا ہوگا. یعنی تیرنے والا جو بندہ نہیں ہے نا، مثال کے طور پہ میں عرض کروں، ایک جو تیرنے والا نہیں ہے اور ملا، کشتی کا ملا، اسے کشتی میں 20 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور سمندر کے بیچ میں کشتی ہے اور کوئی بھی اس میں تیرنا نہیں جانتا، تو وہ ملا اپنے سواریوں کو کہے کہ بھئی اگر کوئی سمندر میں ایک یعنی 5 منٹ رہا تو میں اسے 5 لاکھ روپے دوں گا. اب وہ تیرنا تو نہیں جانتے، اب 5 لاکھ کا نام سن کے اگر کوئی لالچی ایسا ہوا کہ اس کو پتہ ہے کہ مجھے تو تیرنا نہیں آتا، وہ 5 منٹ میں تو وہ ڈوب جائے گا،
तो ये नहीं देखें, ये एक मैंने आपको मिसाल दी कि आप वो जब डूब गया तो 5 लाख रुपए वो किसे देगा। तो इंसान को, यानी इंसान एक तो लालची, इसमें एक लालच का मादा है उस वक्त, मैं अभी बात नहीं कर रहा उस पर, मैं कर भी चुका हूँ कि जो भी हमें अल्लाह ताला ने सिफात दी हैं, बहुत सी सिफात जो हैं वो करामत हैं हमारे लिए, होना चाहिए, लेकिन यह है कि उसका बजाय इस्तेमाल होना चाहिए सिफात का, जो नफसानी सिफात हैं तो वो उसका बजाय इस्तेमाल होना चाहिए। वो एक अलग मौजू है, वो मैं भी इस वक्त डिस्कस नहीं कर रहा, लेकिन मैं आपको ये कह रहा हूँ कि आप अगर लालच, दुनिया आपको जेब व जीनत के सामने आपको आरास्ता नज़र आए, और होती है ये, लेकिन ये दुनियावी लालचें ये हमारे सामने हैं, इस वक्त अगर हम दुनिया के धोखे में आ गए हैं तो इसका, यानी इसका मतलब ये है कि हमने बिना सोचे समझे दुनिया को पसंद कर लिया है और दुनिया को दिल दे दिया है। शैतान ने हमें दुनिया अच्छे करके दिखा दी, ज़ुय्यिना लिलनास हुब्बु शहवात, ये हमें अच्छे करके दिखा दी गई हैं, अच्छी लग रही हैं, तो हर चमकती चीज़ तो सोना नहीं होती, हमने देखना है। देखिए, अगर अकल ना होती तो फिर तो मैं आपसे ये बातें ना करता, अकल अगर नहीं होती तो फिर ये बातें मैं आपसे ना करता कि आप सोचें सोच समझ के बगैर। लेकिन अगर अब बच्चा है, बिल्कुल बच्चा है, तो वो आम तौर पे अगर गरम खाना है या गरम चाय रखी है, खोलती चाय है, किसी ने ला के रख दी और वो उसकी तरफ हाथ बढ़ाता है, तो चूंकि वो ना समझ है तो उसका हाथ माँ खींच लेती है, माँ बाप या जो भी है, और गरम गरम कह के या तो चीज़ को हटा देगी या बच्चे को पकड़ लेगी कि इसमें न डाले वरना बच्चा तो जल जाएगा। समझ अगर हमें न होती, अल्लाह ताला ने अगर हमें समझ न दी होती, तो फिर ये बातें मैं आपसे न करता, क्योंकि हमारे पास तो अकल ही नहीं है। लेकिन अकल दी है और अकल के मुतालिक पूछा जाएगा, और ये अकल ही है जिसकी बदौलत हम जहन्नम से बच सकते हैं और जन्नत में जाने की कोशिश कर सकते हैं। दुनिया जो कुछ नज़र आ रही है ये हमें हासिल नहीं हो सकती, ये अकल हमें बताती है। आपने कभी किसी मैयत को कब्रिस्तान की तरफ जाते हुए इस तरह देखा है कि एक बड़ा खान है, नवाब है, उसके पास बहुत सी माल और दौलत, सोना चांदी उसने जमा कर रखी थी, तो जनाब वो पीछे खादिमीन की एक फ़ौज है जो जो नोटों की गड्डियां और सोना चांदी थैलों में, बोरियों में भरे हुए उसके साथ साथ जा रहे हैं, और कब्र उसकी बड़ी बनाई गई है ताकि वो सब सोना चांदी उसके साथ दफन हो जाए। कभी ऐसा जनाजा देखा है आपने? हासिल दुनिया का तो कुछ, यानी हम तो हासिल दुनिया के पीछे दौड़ते रहते हैं, दुनिया हासिल हो जाए, लेकिन ये आपको हासिल तो नहीं होती। मौत का जब मौत जब आती है तो सब कुछ आपको छोड़ना पड़ता है, और यहाँ तक कि वो गासिल आपके हाथों से वो मिट्टी भी धो डालता है साबुन लगा के, जो मैल है थोड़ा सा वो तो आपको आखिरी गुस्ल में हटा दिया जाता है, वो मिट्टी भी आप नहीं ले जा सकते। तो ये देखें, ये इम्तिहान है, हम एक इम्तिहान गाह में रह रहे हैं, इसमें दुनिया तो हमें अच्छी नज़र आ रही है, लेकिन इससे अल्लाह, यानी इससे अच्छा का अल्लाह ताला ने वादा किया है। قُلْ أَنُبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي, वो आयत, यानी जो आयत मैंने भी पढ़ी थी ना कि زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاللَّهُ عِندَهُ حُسْنُ الْمَآبِ قُلْ أَنُبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ, आप इनसे कहिए क्या इससे बेहतर चीज़ ना बताऊँ, जो तकवा वाले हैं उनके लिए रब के पास तो जन्नत है, बागात हैं, नहरें, और वो यकीनी बात है, और वो हमेशगी की ज़िंदगी है। जो अल्लाह ताला का वादा है वो सच्चा है, जो शैतान हमें वरगला रहा है वो सारे वादे झूठे हैं।
اور یہ شیطان کہے گا بھی روز قیامت ان اللہ وعدکم وعد الحق ووعدتکم فاخلفتکم فلا تلومونی ولومو انفسکم۔ شیطان روز قیامت ہم سے کہے گا کہ دیکھو اللہ کا وعدہ سچا تھا، اب ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تو ہم سے وعدے کیے ہوئے ہیں، اچھی زندگی کا وعدہ کیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے، اور میں آپ کو ہمیشہ کہتا رہتا ہوں کہ آپ دائرے بندگی میں آ جائیں، اللہ کو منزل بنا لیں، اپنا رخ اللہ کی طرف پھیر لیں، آپ کی دنیا کی زندگی اچھی ہو جائے گی۔ للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنا، سبحان اللہ، جو نیکوکار ہیں ان کے لیے تو اس دنیا میں بھی بھلائی ہے۔ تو مسئلہ تو یہ ہے کہ آپ پہلے سوچ سمجھ کے قدم رکھیں اور کسی ایرے غیرے کی لالچ میں نہ آئیں کہ جس کی کوئی بات کا کوئی سر و پیر ہی نہیں ہے، اور ایسے لوگ جو ہیں یہ ایسے شیطان انسانوں سے بھی ہیں اور جنات میں سے بھی ہیں۔ یوسوسو فی صدور الناس من الجنۃ والناس، یہ دیکھیں اس سے ہم نے سبق لینے ہیں، اس جو واقعہ آ رہا ہے نا اور جو ہم پڑھ رہے ہیں اس سے ہم نے سبق لینا ہے، اور سبق کیا ہے کہ شیطان کے یہ ہر طاغوتی قوتوں کے ٹریپ میں نہیں آنا، اللہ کی بات پہ یقین کر لیں، اللہ کی بات سچی ہے، اللہ سے سچی بات کسی کی ہو نہیں سکتی، اللہ کے حکم کے اللہ کے کہنے کے مقابلے میں ہر ایک کی بات جھوٹی ہے۔ نوٹ کر لیں آپ اسے، اللہ کے علاوہ جو ہے یا اس کے مقابلے میں جو بھی آپ کو کہا جا رہا ہے وہ جھوٹ ہے۔ اب دیکھیں شریعت تو بالکل واضح ہے، اللہ کا کہنا بھی واضح ہے، تو ان آیات میں تو یہی ہے کہ شیطان نے انسان کو ورغلایا، لالچ دی، اس نے سوچ سمجھ سے کام نہیں لیا، حالانکہ اس وقت سوچنا چاہیے تھا اسے کہ ٹھیک ہے یہ شیطان نے تو مجھے لالچ دے دی ہے، لیکن دوسری طرف حکم ربی بھی ہے کہ میں نے درخت کو نہیں کھانا، لیکن لالچ اس سے بھول ہو گئی۔ فنسیہ ولم نجد لہو عزمہ کے الفاظ ہیں دوسری جگہ، کہ انسان سے بھول ہو گئی اور میں نے اس میں عزم نہ پایا، اس کے دو مطلب علماء نے بیان کیے ہیں، لم نجد لہو عزمہ کہ اس میں اطاعت کا عزم نہیں تھا، ایک معنی اس کا یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کا عزم نہیں تھا، عزم کامل نہیں تھا۔ ولم نجد لہو عزمہ کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ اس نے نافرمانی کا ارادہ نہیں کیا تھا۔ بعض اوقات بہت سے کام تو ہم ایسے کر لیتے ہیں کہ چلو اللہ معاف کر دے گا، میں یہ کام کر لوں، چلو اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے معاف کر دے، ساری زندگی اسی میں گزار دیتے، عزم نہیں ہوتا نافرمانی کا، لیکن کرتے رہتے ہیں، لیکن پھر وہ جو زہر آپ کھا رہے ہیں نافرمانی کا وہ تو پھر اثر کرے گا، آپ کے قلب پر اثر انداز ہوگا، آپ کا دل داغدار ہوتا رہے گا، وہ تو ایک الگ یعنی وہ اپنی جگہ حقیقت ہے۔ کیوں؟ اچھا اس میں مسئلہ یہ ہے، ابھی آئے گا وہ مسئلہ، وہ اسی جگہ میں بیان کروں گا، لیکن آج کا جو مسئلہ ہے، وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ، قسم کھائی، اب قسم یعنی خیرخواہ کے بھیس میں آیا، اب دنیا میں، اب دیکھیں آپ شیطان کو اگر تھوڑا اس کا معنی وسیع کر دیں تو طاغوتی قوتیں لے لیں، سے سرکش قوت طاغوت، کیونکہ یہ میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں قرآن سے، میں آپ کو دے رہا ہوں، اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں ہمیں بتایا کہ فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، جس نے طاغوت سے انکار کر دیا اور اللہ پر یقین کر لیا، اس نے وہ مضبوط ہینڈل کڑے کو پکڑ لیا۔ اب طاغوت کا معنی کیا ہے؟ ہر وہ قوت جو اللہ کے حکم کے مقابلے میں آپ کو کوئی حکم پیش کرے وہ طاغوتی قوت ہے، سرکش قوتیں، تا
तागूती क़ुव्वतें। अब तागूती क़ुव्वतें जो हैं इंसान के अंदर से भी हो सकती हैं और इंसान के बाहर से भी हो सकती है। यानी देखें, मज़मून को पूरी तरीके से हम समझने की कोशिश करेंगे। अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास, ये हम जो पढ़ रहे हैं ना, ये भी वसवसा शैतानी पर अमल हुआ है तो फिर एक बात चली है, एक गलती हो गई, वसवसा शैतानी। अब वसवसा इंसानी भी हो सकता है और शैतान इंसान के रूप में भी होते हैं। ये तो मैं अपने आप से बात नहीं कर रहा, मैं आपको हर बात की दलील देके अल्लाह ताला की तौफीक से मैं आपको दलील से बात कर रहा हूँ। युवस्विसु फी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास, और ये कुरान से मैं आपको दूसरी जगह भी बताता हूँ कि वयौम यअद्दुज़्ज़ालिमु अला यदैहि यकूलु या लैतनी तख़स्तु मअर रसूल सबीला या वैलता लैतनी लम अत्तख़िज़ फ़लानन खलीला लक़द अदल्लनी अन ज़िक्र बाद इज़्ज़ान। क़यामत के दिन, तर्जुमा क्या है कि क़यामत के दिन ज़ालिम अपनी उंगलियाँ काट काट खाएगा मारे पशामानी के और मारे अफसोस के, उंगलियाँ चबा चबाएगा अफसोस के मारे, और कहेगा काश मैंने रसूल का रास्ता अपना लिया होता, रसूल के रास्ते पर चला होता। या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फ़लानन खलीला, हाय अफसोस, हाय मेरी शामत, काश मैंने फलां की दोस्त से दोस्ती न की होती, उसने तो हिदायत आ जाने के बाद, मफहूम में आयत का पेश कर रहा हूँ, लक़द अदल्लनी अन ज़िक्र बाद इज़्ज़ानी, उसने तो मुझे अल्लाह की याद से बेबहरा कर दिया, हटा दिया, गुमराह कर दिया, हिदायत के आ जाने के बाद मुझे पता चल गया था, लेकिन उसने मुझे बहलाया और फुसलाया कि देखो लोग क्या कहेंगे वगैरह वगैरह, हम तो सब इसी में मुब्तला हैं, लोग क्या कहेंगे, इसी पर हम जिंदगी गुजारते रहते हैं कि अपनी नाक, हमारी नाक बुलंद हो, इज्जत हो, हमारी नाक बुलंद हो, लोग हमारी, है ना। बहरहाल तो मैं आपको ये कह रहा हूँ कि शैतान जो है वो हो सकता है आपका साथी ही आपका शैतान हो, जिसको आप साथी, जिसके साथ आपने संगत बनाई भी है, जो आपका साथी है, माई बेस्ट फ्रेंड आप कहते हैं ना, ये मेरा, और रखते हैं मतलब ये मेरा बेस्ट फ्रेंड है, ये मेरी बेस्ट सहेली है, ये मेरी बेस्ट फ्रेंड है, और फिर एतमाद भी करते हैं, राज की बातें भी खोल लेते हैं आप, और राज की बातें भी करते हैं बेस्ट फ्रेंड से, वो बेस्ट फ्रेंड जो है, और हमारे बेस्ट फ्रेंड कौन है, मुत्तकी मोमिन तो नहीं है। अल्लाह कहता है तुम्हारे ए मोमिन, तुम्हारा सच्चा दोस्त तो मोमिन हो सकता है, रसूल हो सकता है, अल्लाह हो सकता है, और इसके अलावा तुमने किसी से दोस्ती की तो तुम तो घाटे में हो जाओगे, तुम्हारी तो ये शान ही नहीं है कि जो अल्लाह के रास्ते पर ए मोमिन तुम्हारा साथी नहीं है, तुम उसको अपना दोस्त बनाओ। गैर से दोस्ती बनाना हराम है, ऐसा मैं निकला, जो आपके रास्ते पर ना हो, जो आपका साथी ना हो, गैर हो। अब जाहिर है कि गैर तो गैर होता है, आप देख लें ये फौजी वगैरह, थोड़ा सा कभी कभी मेरा ताल्लुक रहा है, इनके मेस में सिविलियन खाना नहीं खा सकते, जो भी हो, ऑफिसर्स क्लब में रिक्रूट खाना नहीं खा सकते, सिर्फ ऑफिसर्स में से। ये वैसी मैं, मेरी कोई वो कोई ऐसी मनफी ख्यालात नहीं है, लेकिन मैं आपको एक बात समझा रहा हूँ कि आपका दोस्त कौन है, आपका साथी कौन है, बस जो आपके साथ हो। जैसे कि ऑफिसर्स में, मेस में ऑफिसर्स आएंगे, ऑफिसर्स को एंटरटेन किया जाएगा, किसी आम फौजी को, अगरचे उसने वर्दी पहनी हो, लेकिन वो ऑफिसर्स मेस में अलाउड नहीं है। तो इसी तरह मोमिन का दोस्त मोमिन, बस ये एक बात नोट कर लें। बहरहाल मैं अपने मज़मून की तरफ आता हूँ कि शैतान
इंसान भी होता है और अक्सर शैतान। हमने तो देखें, हम सब शैतान के चेले हैं, शैतान हमारा साथी है और हम सब शैतान के चेले हैं। जो भी अल्लाह के रास्ते पर नहीं है वो शैतान के रास्ते पर है। पश्तों में एक बहुत अच्छी वो ज़रबुल मिसल है, बाज तो अच्छी नहीं होती, बाज अच्छी होती हैं। तो वो उसमें ये कहता है कि इंसान या सूरत द रहमान दे या सूरत द शैतान दे। और इस वक्त भी यानी इसका तर्जुमा यह है कि इंसान या तो रहमान की सूरत होगा या शैतान की सूरत होगा। इस वक्त हम देखिए, मैं बात को मज़ीद आसान कर देता हूँ। इस वक्त हम जो भी हैं अक्सरियत शैतान के रास्ते पर है। शैतान ने अक्सरियत को शैतान ने धोखा दे दिया है और अक्सरियत दुनिया के धोखे में आ गई है। शैतान का धोखा क्या है? वो दुनिया को हमारे सामने पेश करता है। अश्शैतानु याइदुकुमुल फ़क्र व यअमुरुकुम बिल फ़हशा। शैतान तुम्हें फ़क्र का हुक्म देता है और तुम्हें बेहयाई का हुक्म देता है। तो मसला तो ये है सारा कि हम एक धोखे का शिकार हो गए। धोखा, और धोखा क्या है? ये दुनिया का धोखा है। एक दुनिया को हम असल समझ बैठे हैं हालांकि इसकी कोई हकीकत नहीं है। मा इंदकुम यनफुदु व मा इंदल्लाहि बाक। जो तुम्हारे पास है वो खर्च होने वाला है और जो अल्लाह के पास है वो बाकी रहने वाला है। तो बाकी से दिल लगाना चाहिए। जो चीज़ ख़त्म हो जाने वाली है उससे क्या दिल लगाना। तो बहरहाल वक़ासमहुमा इन्नी लकुमा लमिनन नासिहीन। एक नासिह के, एक खैरख्वाह के रूप में उसने इंसान को गुमराह करने की कोशिश की वक्ती तौर पर। फद्दल्लाहुमा बेगुरूर, और उसने उनको कर लिया यानी धोखा दे दिया। धोखा देने में कामयाब हो गया, अपने ढप्पे ले आए। फलम्मा ज़ाक शजरता। अब जब उन्होंने इन दोनों ने दरख्त का मज़ा चख लिया। बदत लहुमा सौआतहुमा, उनकी सितर उन पर खुल गई। व तफ़िका यख्सिफ़ान अलैहिमा मिन वरक़िल जन्ना, और वो अपने सितर को जन्नत के पत्तों से ढांपने लगे। अब यहाँ मतलब एक इंसानी फितरत बयान हो रही है कि बरहंगी ये इंसानी फितरत में नहीं है, लेकिन बरहंगी वो लोग पसंद करते हैं जो शैतान के रास्ते पर हैं, वो बरहंगी पसंद करते हैं। आज देख लें मगरिब और यहाँ भी यानी हमारे पाकिस्तान में भी आप देख लें, ये स्लीवलेस कमीज़ है और ये हाफ स्लीव्स हैं। ख्वातीन जो है अपने बाल, अपना चेहरा और सब कुछ यानी आजकल की जो नई मतलब फैशनेबल मैं कहूँगा जो ख्वातीन हैं, वो तो लिबास का तो एक नाम है, बाकी तो तमाम आज़ा उनके नज़र आ रहे होते हैं, बशमूल उनकी जो सितर है, जो जो कुछ भी है तो वो नज़र आ रहे होते हैं। और वो कोशिश करती हैं, ज़्यादा कोशिश करती हैं, सी थ्रू कपड़े बनाए जाते हैं, पसंद किए जाते हैं। तो बहरहाल वो तो एक अलग मसला है, लेकिन मैं अपने मज़मून की तरफ आता हूँ। वनादाहुमा रब्बुहुमा, और पुकारा उनको उनके रब ने। अलम अनहकुमा, क्या मैंने तुम्हें मना नहीं किया था। आंतिल कुमल शजरा, इस दरख्त के पास जाने से। और मैंने तुम्हें कहा था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। अब ये बातें देखें, अब ये सिर्फ अज़ल का मसला नहीं है और ये ख़ास वाक़े तक महदूद नहीं है, ये आज भी अल्लाह ताला ने हमें कहा है कि इन शैतान लकुम अदुवुन फत्तखिज़ूहु अदुवा। ये असल में हम तंग नज़री का शिकार हो के, और चूँकि बस हमें तो ज़ाहिरी क़ुरान की हकीकत तो हमें नहीं मालूम, उससे हम वो नसीहत भी नहीं हासिल कर पाते। अब ये वाक़या आ रहा है, आपको मैंने कहा है कि ये आलम बाला का वाक़या है, दुनिया का वाक़या नहीं है,
लेकिन इसमें आप किताबों में देख लें, बेशुमार जुज़ियात और तफासील घड़ ली गई हैं और बयान भी की जा रही हैं मुख्तलिफ चीज़ें, और जुज़ियात में हम पड़ गए, नसीहत हासिल करने की बजाय जुज़ियात में पड़ गए कि ये शैतान कैसे गया जन्नत में, जन्नत में तो शैतान नहीं जा सकता, ये कैसे गया। फिर किसी ने कहा कि ये सांप बन के गया, किसी ने कहा ये मोर बन के गया। भाई इन बातों की ज़रूरत ही क्या है, आप नसीहत हासिल करो। आलम बाला आलम बातिन की बातें हमारी समझ में नहीं आ सकती, इससे नसीहत हासिल करनी है। जो नसीहत है वो यही है कि शैतान ने इंसान, अगर तुमने, नसीहत क्या है कि ए इंसान देखो तुम्हें जो चीज़ जो नासे बन के तुम्हारे सामने आए तो तुम उसकी बात पर गौर किया करो, उससे दलील मांगा करो, और फिर अल्लाह के हुक्म को भी देखा करो, और दुनिया के लालच तुम्हें इस बात पर आमादा न कर दे कि अल्लाह के हुक्म की तुम नाफरमानी में मशगूल हो जाओ। ये नसीहत है। ये इसमें दरख्त था, एक जो भी दरख्त था बस एक हुक्म था ये काम मत करना, लेकिन वो शैतान जो है वो नासेह के रूप में आया इंसान के सामने और मुख्तलिफ हीले बहाने पेश किए कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, उसको लालच आ गई, उस इंसान को लालच आ गई। अब देखें ये वाकया अल्लाह ताला ने हमें इबरत के लिए बयान किया है, इससे हमने इबरत लेनी है। अभी जो वअकुल्लकुमा, अब देखें ये जो आखिरी हिस्सा है, वनादाहुमा रब्बहुमा अलम अनहकुमा अन तिलकुम शजरत, लेकिन अभी टाइम कम है साहबान इकराम, मैं चाहता हूँ कि ये अगली आयत में इंशाल्लाह इसका बयान हो। अभी मैं तिलावत करता हूँ, मेरे साथ दोहराइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ فَدَلَّاهُمَا بِغُرُورٍ فَلَمَّا ذَاقَا الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَتَفِقَ يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا أَلَمْ أَنْهَكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ وَأَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ। अब इन आयत की तिलावत और तर्जुमा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मर्दूद से। بسم الله الرحمن الرحيم। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ। اور ان سے قسم کھا کر کہا کہ میں تو تمہارا خیر خواہ ہوں۔ فَدَلَّاهُمَا بِغُرُورٍ فَلَمَّا ذَاقَا الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا أَلَمْ أَنْهَكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ وَأَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُبِينٌ۔ غرض مردود نے دھوکا دے کر ان کو معصیت کی طرف کھینچ ہی لیا، جب انہوں نے اس درخت کے پھل کو کھا لیا تو ان کے ستر کی چیزیں کھل گئیں اور وہ بہشت کے درختوں کے پتے توڑ توڑ کر اپنے اوپر چپکانے اور ستر چھپانے لگے۔ تب ان کے پروردگار نے ان کو پکارا کہ کیا میں نے تم کو اس درخت کے پاس جانے سے منع نہیں کیا تھا،
और जता नहीं दिया था कि शैतान तुम्हारा खुल्लम खुल्ला दुश्मन है। सामने क्राम, इसके साथ आज के दर्स का वक्त इख्तिताम को पहुंचा। अगले दर्स में इंशाअल्लाह मुलाकात होगी। व आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। مولايا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.